No, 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 no. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। जी हाँ गाइज, आज मैं आपके लिए ऐसे ऐसे फनी मोमेंट्स लेके आया हूँ जिनको आपने पहले कभी सोचा भी नहीं होगा। आज मैं आपको ऐसे ऐसे फनी बेवड़ों से मिलाने वाला हूँ जिनको देखकर आपकी हंसी रुकेगी नहीं। आज की हमारी इस वीडियो में पापा की परियों से लेकर के माँ के मगरमच्छ सभी लोग शामिल है और हाँ, जानवर भी शामिल है। आप लोग ऐसे ऐसे फनी मोमेंट्स जानवरों के भी कभी नहीं देखे होंगे, उनको भी आपके सामने लाने वाले हैं। तो गाइज, आज की इस शानदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे कैसे अतरंगी लोग पड़े हैं इस दुनिया में। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज, इस पहली वाली क्लिप में देखिए, एक कुत्ता एक मोटरसाइकिल वाले को पीछे से दौड़ा रहा है, लेकिन आगे क्या होने वाला इसका किसी ने अंदाजा भी नहीं लगाया था। तो आप खुद देख लीजिए। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। ऐसे ही आप इसको ही देख लीजिए, इसने क्या किया। अब आप लगे हाथ इनके भी कारनामे देख लीजिए, इनके पानी में क्या क्या कारनामे होते हैं। दीदी वाह दीदी, दीदी वाह दीदी, दीदी दीदी। अब इस क्लिप में देखिए, ये बच्चा अपनी क्रश को इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसके साथ होना कुछ ये था। No, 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 no. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अब इन महाशय को देखिए, ये बंधे हुए कुत्ते को परेशान कर रहे थे, लेकिन इनके साथ होने वाला कुछ ऐसा था जो इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। No, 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 no. खैर, आप बताइए, आपने कभी बंधे हुए कुत्ते को परेशान किया है? अब इस क्लिप में आप इन अंकल जी से मिलिए, इनका तो पूरा दिन ही खराब था, एक बार नहीं दो बार ठोके। once more। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। No, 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 no. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। नहीं, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? अब इस क्लिप में देखिए, जिनके पास जीएफ होती है उनका ये हाल होता है, लेकिन जिनके पास नहीं होती है उनका कुछ No, ऐसा no, हाल no, होता है। खैर, आप बताइए, आपके पास जीएफ है या नहीं? अब इस क्लिप में देखिए, ये लड़की ये लकड़ी काट रही थी, लेकिन ये लड़का चुपचाप से पीछे से लकड़ी बार बार हटा दे रहा था। फिर लड़की ने कुछ ऐसा किया कि इसके तो एल लग गए। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। यही नहीं, अभी और सुनिए। अबे रस्सी फेंक, फेंक, ये ले। अबे कौन सी रस्सी पकड़ूं? अरे वही पकड़ जो मैंने पकड़ी है। अब आप इस क्लिप में देखिए क्या हुआ। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अब आप इस क्लिप में देखिए और दर्द को महसूस करके देखिए। तो
लग गए। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अब इस पापा के मगरमच्छ को भी देख लीजिए, अपने कारनामों से कैसा कैसा अतरंगी दिमाग लगाता है। अब इस पापा की परी को भी देख लीजिए। No, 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 no. ये क्या है? अब इस क्लिप में बहुत मजा आने वाला है आपको। आपने कभी इंजेक्शन लगवाया कि नहीं? आप इस बंदे को देखिए, इंजेक्शन इतना ज्यादा डरता है, कुछ कहने की बात ही नहीं। No, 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 no. ये क्या है? मारो मुझे, मारो। अब इस क्लिप को ध्यान से देखिए और समझने की पूरी कोशिश कीजिएगा। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। ये क्या है? एक सेकंड। एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे, मारो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबाकर लाइक और शेयर ठोक दीजिए। 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी, दबा के लाइक ठोकी। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, और वो जो लाल वाला बटन है उस पर भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।